नमस्ते दोस्तों, उषा बनवाल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो हिकअप यानी कि हिचकी पर है। हम में से हर किसी को कभी न कभी हिचकी जरूर आई है। ये हिचकी आना एक आम बात है, लेकिन जब 2-3 दिन तक लगातार हिचकी आती ही रहे तो ये परेशानी का सबब है। कई बार हिचकी आने पर लोग कहते हैं कि उनका अपना कोई उन्हें याद कर रहा है, इसलिए हिचकी आ रही है। अगर उस व्यक्ति को अपने मन में याद कर लो तो हिचकी बंद हो जाएगी। दरअसल हिचकी हमारे डायफ्राम के इनवॉलेंट्री कंट्रैक्शन के कारण आती है। डायफ्राम हमारे चेस्ट और एब्डोमेन रीजन को अलग करने वाली एक मांसपेशी है जो सांस लेने व छोड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जब डायफ्राम में सिकुड़न होती है तो व्यक्ति के वोकल कॉर्ड या स्वर ग्रंथि से भिन्न भिन्न प्रकार की आवाजें निकलती हैं। जब अचानक ये स्वर ग्रंथि बंद हो जाती है तो हिचकी आने लगती है। पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में ये समस्या ज़्यादा मिलती है। अधिक मिर्च मसालेदार भोजन खाने या हड़बड़ी में खाना खाने से खाने के कण श्वास नली में फंस जाते हैं और हिचकी आने लगती है। कई बार अधिक भोजन करते समय बात करने, किसी शौक या स्ट्रेस के कारण, बदहजमी के कारण, कार्बोनेटेड युक्त पेय पदार्थों के अधिक पीने से या लगातार जोर जोर से बहुत देर तक हंसने के कारण भी हिचकी आने लगती है। ये पाचन और श्वसन की गड़बड़ी से होता है। अब आइए एक्यूप्रेशर में इसका इलाज देखें। एक्यूप्रेशर में कॉन्टिन्यूअस हिकअप का कारण लीवर की स्टैग्नेशन मानते हैं। इसके इलाज के लिए हमें एक टेप और 2 पैकेट मैग्नेट की जरूरत पड़ेगी। टेप को हम आधे इंच के 6 टुकड़ों में इस प्रकार काट लेंगे। इस प्रकार 6 टुकड़ों में काटेंगे और हर टुकड़े पर येलो मैग्नेट इस प्रकार से चिपका लेंगे। अब आइए देखते हैं कि इसको कैसे लगाना है। इंडेक्स फिंगर के वात जॉइंट के जस्ट नीचे एक मैग्नेट इस तरीके से लगना है और दूसरा मैग्नेट जस्ट इसके पीछे वात जॉइंट के नीचे इस प्रकार से लगाना है। इंडेक्स फिंगर में 2 मैग्नेट हो गया, एक आगे और एक पीछे। अब तीसरा मैग्नेट हमें मिडिल फिंगर के पित्त जॉइंट के जस्ट ऊपर बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से लगा देना है। चौथा मैग्नेट हमें मिडिल फिंगर के वात जॉइंट के ऊपर थंब साइड वात जॉइंट के ऊपर एक मैग्नेट की जगह छोड़ करके फिर लगा देना है। इस तरह 4 मैग्नेट हो गया। इंडेक्स फिंगर में 2 मैग्नेट, एक आगे वात जॉइंट के नीचे और दूसरा वात जॉइंट के पीछे, दोनों बिल्कुल सेंटर में। तीसरा मैग्नेट मिडिल फिंगर के पित्त जॉइंट के जस्ट ऊपर बिल्कुल सेंटर में। चौथा मैग्नेट मिडिल फिंगर के वात जॉइंट के जस्ट ऊपर एक मैग्नेट की जगह छोड़ करके थंब साइड में लगेगा। अब हमें 2 मैग्नेट और लगाने हैं जो कि हमारी इस पाम पे लगेगा। थंब में ये कर्व दिख रहा है तो जहाँ पे इस कर्व का एंड है वहीं पर पॉइंट है और यहीं पर ये मैग्नेट लगेगा। अब 6वां मैग्नेट लगाने के लिए हमें थंब के बिल्कुल सेंटर से हथेली के सेंटर को मिलाने वाली एक रेखा इस तरीके से खींचेंगे और उसके बाद यहाँ से हम 4 पॉइंट गिनेंगे। 1 2 3 4 4 पॉइंट हमने गिना।
अब ये तीसरे और चौथे पॉइंट के बिल्कुल सेंटर में नीचे यहाँ पर ये पॉइंट है लीवर 14 और ये मैग्नेट यहीं पर लगाना है। इस पॉइंट को हम अपनी इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर की मदद से आसानी से ढूंढ सकते हैं। इस तरीके से इंडेक्स फिंगर को यहाँ किए, जहाँ पे ये टच हो रहा है यही पॉइंट है लीवर 13 और मिडिल फिंगर को इस तरीके से जहाँ पे ये उंगली आ रही है वहीं पर ये पॉइंट है लीवर 14। तो लीवर 13 और लीवर 14 का लोकेशन हम अपने इन दोनों उंगलियों की मदद से आसानी से ढूंढ सकते हैं। एक हाथ में ये पूरे 6 पॉइंट हो गए। अब इसी तरह ये 6 पॉइंट हमें दूसरी हाथ में भी लगा देना है। इंडेक्स फिंगर के वात जॉइंट के जस्ट नीचे एक पॉइंट लगेगा और ठीक उसके पीछे वात जॉइंट के जस्ट नीचे दूसरा मैग्नेट लगेगा। तीसरा मैग्नेट हमें मिडिल फिंगर के पित्त जॉइंट के जस्ट ऊपर बिल्कुल सेंटर में, चौथा मैग्नेट वात जॉइंट के जस्ट ऊपर एक मैग्नेट की जगह छोड़ करके थंब साइड, ठीक इस तरह लग गया। और पांचवा मैग्नेट जहां पे ये कर्व खत्म हो रहा है वहां लगेगा और छठवां मैग्नेट मिडिल फिंगर से इस तरीके से आप पॉइंट ढूंढ लीजिए आसानी से और वहां पर मैग्नेट लगा दीजिए। तो ये आपके हिकअप का ट्रीटमेंट हो गया। दोस्तों, यदि आप एक सिंगल पॉइंट से चाहते हैं तो वो भी उपचार आप कर सकते हैं। ये सिंगल पॉइंट है P6 जो कि हमारी इंडेक्स फिंगर में वात जॉइंट के नीचे ये पॉइंट पड़ता है, यही पॉइंट P6 है। इस एक सिंगल पॉइंट से भी आप हिकअप का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, ध्यान भटकाने से यानी कि दूसरी तरफ ध्यान को डाइवर्ट कर देने से हिचकी बंद हो जाती है। 1 चम्मच चीनी मुंह में डालने या ठंडा पानी पीने से भी हिचकी बंद हो जाती है। सिर के ऊपर टॉप पे यहाँ ऐसे ठोक देने से भी हिचकी रुक जाती है। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। इसे अपने फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर करें जिससे कि जिन्हें भी ये परेशानी हो उसका ये लाभ ले सकें। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और जो लोग नए हैं वे इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें मिलता रहे। दोस्तों, यदि आप इस पैथी को, एक्यूप्रेशर को सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मोबाइल नंबर शो हो रहा है, आप उस पर कॉन्टेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं। यदि आप किसी सब्जेक्ट पर या किसी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उस पर बनाने का प्रयास करूंगी। धन्यवाद। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नए सब्जेक्ट के साथ। नमस्ते।